चेक मार। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है मोहम्मद अदनान और आप देख रहे हैं बिस्मिल्लाह ऑटोज़ यूट्यूब चैनल। तो जी दोस्तों, जिस टाइम पे आप अपनी गाड़ी का रिंग पिस्टन का काम करवाते हो और एक ऐसी गलती है जिसकी वजह से आपका जितना भी खर्च हो वो सब वेस्ट हो सकता है, तो वो कौन सी एक गलती है जिसकी वजह से आपकी गाड़ी का जो इंजन है वो सीज हो सकता है, जो रिंग पिस्टन का आपने काम कराना वो सब वेस्ट हो सकता है। वो तो इस फॉल्ट को आपने कैसे दूर करना है, सबसे पहले आपने इसका मैग्नेट खोलना है। मैग्नेट खोलने के बाद इसके बाद जो मैग्नेट प्लेट आपने चौरस पेचकस की मदद से जो उसके पेच है आपने वो भी खोल लेने हैं। पेज खोलने के बाद तो जैसे जो मैग्नेट प्लेट है आपने उसको बाहर निकाल लेना है। जिस टाइम पे अपने मैग्नेट प्लेट इसकी खोल लेना है, मैग्नेट प्लेट को अपने बाहर निकाल लेना है। जो इसका फॉल्ट है, जो जिसकी वजह से इंजन सीज हो सकता है, जो रिंग सिस्टम है वो बिल्कुल ख़राब हो सकता है, उस फॉल्ट के बारे में आपको बताएंगे। तो ये तो आप देख सकते हैं जो इसकी ऑयल पंप गरारी है वो बिल्कुल डैमेज हो चुकी है, जिसकी वजह से ऑयल पंप जो है वो बिल्कुल काम नहीं करता। जो रिंग पिस्टन का हम काम करवाते हैं वक्ती तौर पे जो ऑयल पंप है वो काम करता है। इस टाइम पे गाड़ी 2-4 दिन चल ऑयल पंप काम करना छोड़ जाता है, जिसकी वजह से गाड़ी का जो इंजन है बहुत ही ज़्यादा हीट करना शुरू कर देता है। जो करेक्टर राड है उसका जाम होने का बहुत ही खतरा होता है, और जो हम रिंग पिस्टन का काम करते हैं वो सब वेस्ट हो जाता है। तो जिससे आपने जिस टाइम पे अपनी गाड़ी का रिंग पिस्टन का काम करवाना है तो आपने लास्ट में जो इसकी ऑयल पंप गरारी है आपने वो खोल के तब्दील करवा लेनी है, जिसका वजह से आपका बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा होगा। तो ऑयल पंप गरारी खोलने का बहुत ही आसान तरीका है, क्योंकि जो ये ऑयल पंप गरारी है जो इसकी चूड़ी होती है वो उल्टी साइड पे खुलती है। वो आपकी गरारी ना खुले तो आप आपने पेचकस के और हथौड़ी की मदद से आप इसको बाहर निकाल सकते हैं। आपने ऊपर पेचकस रख के ऊपर से थोड़ी सी पंचिंग करनी है, जो गरारी है वो बाहर आ जाए। जो ऑयल पंप किल्ली है वो भी बाहर आ जाएगी। तो आप देख सकते हैं जो इसकी ऑयल पंप गरारी है वो खुल चुकी है। जो ऑयल पंप के जो कट होते हैं गरारी के वो बिल्कुल ही डैमेज हो चुके हैं, जिसकी वजह से ऑयल पंप जो है वो बिल्कुल काम नहीं करता, और आपकी गाड़ी का जो नुकसान होता है, जो गाड़ी हीट करती है इसी की वजह से करती है। आप ऑयल पंप गरारी निकालेंगे तो जो उसके ऑयल पंप गरारी की किल्ली आपने वो भी चेक कर लेनी है। जो उसके दूसरी साइड का कट है वो बिल्कुल ठीक हो तो आपने वो ही फिट कर देना है, नहीं फिट करने की ज़रूरत नहीं है। तो आपने अच्छी कंपनी के ऑयल पंप गरारी ले लेनी है। तो उसके अंदर एक बुश होता है चूड़ी वाला, तो आपने उसको बाहर निकाल लेना। उसको बाहर निकालने के बाद तो ये दोस्तों जिसका पुराना बुश होता है वो अच्छे से किली के ऊपर टाइट होता है, आपने वही फिट कर लेना है। तो आपको डबल मेहनत करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो आपने सबसे पहले इंजन के अंदर ऑयल पंप गरारी लगा लेनी है। ऑयल पंप गरारी लगाने के बाद जो उसके ऊपर ऑयल पंप किल्ली जो है वो अपने बीच में फिट कर देनी है। बीच में फिट करके अच्छे से उसको टाइट कर लेना है। जो ऑयल पंप गरारी की किल्ली होती है इसकी उल्टी चुड़ी थी, उल्टी साइड पे से टाइट होना है, तो इसको अच्छे से पेचकस की मदद से भी आपने टाइट कर लेना है। जिस टाइम पे गाड़ी स्टार्ट होती है गाड़ी का जो इंजन हीट होने की वजह से गरारी खुल भी सकती है। तो जी दोस्तों, मेरी वीडियो पसंद आई है, मेरी वीडियो को लाइक कमेंट जरूर कीजिएगा। अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब किया, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन को क्लिक कर दीजिएगा मेरे आने वाली हर नई वीडियो तो पहुंच सके। तो जी दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।